वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ईसीएम अनलॉक में आपको इस वीडियो में दिखाएंगे महिंद्रा मैक्सिमो में बॉस का ईसीएम EDC 17C 55 लगे होती है। इस ईसीएम में फ्यूल पम्प रिले से रिलेटेड ट्रैक में कितने कंपोनेंट लगे होते हैं मैं आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मैंने एक डायग्राम बनाया महिंद्रा मैक्सिमो में बॉस का ईसीएम लगी होती है, EDC 17C 55 ईसीएम लगी होती है। मैं एक डायग्राम बनाया फ्यूल पम्प रिले का। जब फ्यूल पम्प रिले को नेगेटिव वोल्टेज ECM से मिलता है। एक ECM का डायग्राम बनाया, सिस्टम IC से फ्यूल पम्प रिले को नेगेटिव वोल्टेज मिलता है। सिस्टम IC की 4 नंबर पिन से होके एक रिवर्स बायस डायोड लगा हुआ है। इस रिवर्स बायस डायोड से होके ECM के 68 नंबर पिन से होके फ्यूल पम्प रिले को नेगेटिव वोल्टेज मिलता है। और फ्यूल पम्प रिले जब नेगेटिव वोल्टेज मिलेगा तब काम करेगा। सिस्टम IC ओपन या शॉर्ट होने के कारण फ्यूल पम्प रिले को नेगेटिव वोल्टेज देना बंद करता है। उस टाइम सिस्टम IC को चेंज करना पड़ेगा। सिस्टम IC ओपन या शॉर्ट होने के कारण कैसे पता करेंगे? इस रिवर्स बायस डायोड में मल्टीमीटर के 2 प्रोब रख के बीप मोड में या डायोड मोड में रख के चेक करेंगे। बीप देगा तो सिस्टम IC शॉर्ट या ओपन है। उस टाइम सिस्टम IC को चेंज करना पड़ेगा। चेंज करे तो नेगेटिव वोल्टेज प्रॉपर फ्यूल पम्प रिले को मिलेगा। मैं आपको प्रैक्टिकली भी दिखाएंगे ECM में कैसे फॉल्ट चेक करता है। चलो देखते हैं। मेरे पास है बॉस का ECM EDC 17C 55। इस सिस्टम IC की 4 नंबर पिन से होके इस रिवर्स बायस डायोड से होके 68 नंबर पिन से होके फ्यूल पम्प रिले को नेगेटिव वोल्टेज मिलता है। चलो चेक करते हैं। मेरे को चाहिए एक मल्टीमीटर को बीप मोड या बजर मोड में सेट करेंगे। मैंने सेट किया, बीप मोड या बजर मोड में सेट किया। अभी इस 7 नंबर पिन से होके इस रिवर्स बायस डायोड में बीप आया। इस रिवर्स बायस डायोड से होके इस 68 नंबर पिन से होके फ्यूल पम्प रिले को नेगेटिव वोल्टेज मिलता है। मैं आपको इस ECM की पूरा रिपेयरिंग दिखाएंगे। एक एक करके वीडियो बना के दिखाएंगे। ECM कौन सा IC, ये पूरा IC है, कौन सा IC कौन सा सेंसर में लगे होती है, कनेक्ट है। मैं आपको एक एक करके वीडियो बना के दिखाएंगे। सिस्टम IC है, ये पावर IC है, ये MCU है, इंजेक्टर ड्राइवर है। ये पूरा आपको एक एक करके वीडियो बना के दिखाएंगे। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें।